अरे भैया ले लो भैया, इनसे बात कर लो भैया। इरफान खान की बता दी भैया, क्या बात है। अरे जानती हो प्रिया, अरे प्रिया ने और राज ने भी जीटीआई में पढ़ा है और आज मैं बहुत खुश हूँ प्रिया, बहुत खुश हूँ। तुम तो कहती थी ऐसा होगा वैसा होगा, लेकिन यहाँ तो बहुत मजा आ रहा है प्रिया। अरे ओए राज, मैंने तो पहले ही कहा था शाहजहांपुर में जो भी प्रोग्राम होता है वो नंबर 1 होता है। एक बार जीटीआई की टीम के लिए ताली बजा दो। क्या बात है दोस्तों, एक और टैलेंट दिखाता हूं छोटा सा। देखिए ट्रेन में सफर अक्सर करते हैं, लेकिन